वेरी गुड इवनिंग, नमस्ते, सत श्री अकाल एंड हाय दोस्तों, मैं हूं आरजे दिव्या शर्मा और ये है आपका अपना शो इंस्पिरेशनल विंग्स सीजन 3, अ शो टू मेक यू फील अप, एंथुसियास्टिक, पॉजिटिव एंड मोटिवेटेड। तो इंतजार किस बात के, बढ़ाते हैं कदम इस इंस्पिरेशनल राइड की तरफ। वेल, जैसे कि हमारी टैगलाइन है ही एक कदम पॉजिटिविटी की तरफ, तो चलिए फिर कोशिश करेंगे हम कि अपनी जिंदगी से गायब करें नेगेटिविटी को और गले लगाएं पॉजिटिविटी को। इसी उम्मीद के साथ शुरुआत करते हैं आज की इस इंस्पिरेशनल राइड की। अगर आप जुड़ना चाहते हैं तुरंत हमारे साथ तो स्काइप आईडी है रेडियो उड़ान, RADIO UDAAN। सो स्टे ट्यून, स्टे पॉजिटिव, हैप्पी लिसनिंग। के बाद मैं आरजे दिव्या शर्मा लेके आ रही हूँ इंस्पिरेशनल विंग्स सीजन 3। जी हाँ दोस्तों, एक शो जो आपको लेके जाएगा पॉजिटिविटी की तरफ, अ शो टू मेक यू फील अप एंथुसियास्टिक एंड पॉजिटिव। तो अगर आप भी चाहते हैं पॉजिटिविटी का तड़का अपनी जिंदगी में, तो जरूर सुनिएगा इंस्पिरेशनल विंग्स सीजन 3 every Tuesday 9 to 10 PM and repeat every Wednesday 4 to 5 PM only on Radio Udaan, a flight of life. Stay happy, stay positive, stay healthy. In this very first segment of this inspirational ride, we are going to talk about 4 tips. Yes friends, 4 tips that can change your life for better. So let us move further towards these tips, and all the tips will be in English. And my Hindi listeners, don't be disheartened. Many segments will be in Hindi and some segments will be mixed, that is Hindi and English. So stay positive, stay tuned. The first tip for this segment is ask yourself, does this really matter? Usually when I find myself being negative, it's over trivial things that won't stand a chance in my long-term memory. Yes friends, many times the things we are bothered about are just for some time and will not be there after a long time. So why do I let them get to me in the moment? When my problems are trivial, I do my best to remind myself that they are not important, and then I move on. Yes friends, you can also try the same thing. Whenever you are stuck in a problem or in a moment and you think that that problem is not going to bother you for a long time, just think that it's not a big deal, it's just a small problem, and you will be able to move on, simply move on, because many a times there are problems which may be paining us for that moment, but maybe after a couple of days, week, month or year, you have no idea if there was any that such problem. So it's up to us. We have to realize whether the problem is big or small, whether it's going to last for long or not. So just move on. The second tip for this segment is encourage others. Yes friends, studies have proven that a lot of our happiness comes from making other people happy. Yes, but did you really need a study to tell you this? I don't think so. So let's come out of this study and talk about this. If we build positive relationships and motivate other people, we feel good about ourselves, which builds confidence and leads to a positive perspective. Not to mention, it makes other people feel like the unique, special beings they are. Talk about a win. So friends, always remember, if you are helping others, if you are motivating others, you will be motivating yourself and you will end up with a self-confidence and you will be very happy about yourself. Try it, and I don't think so there is any study or any person whom you need to prove this. You can prove it yourself. Go and help a person and you will feel a sense of confidence and happiness. Try it today.
The next tip for this segment is focus on the problems in your life. Well, kind of. What I really mean is that in order to be truly positive, we need to shed our negative skin instead of suppressing it. Yes, friends, sometimes it's best to recognize the negativity pervading our life, admit it, and then decide that it no longer has a place in our lives. Often recognizing the problem is a vital part of the solution. So friends, in simple words, I want to say, whenever you are feeling that you are getting negative, admit it, accept it, yes, that you are negative for that moment, and then try to convert the situation into positive situation. What I mean is, many times people may tell you that, look, you are negative, or you are getting negative on this, you are getting negative on that. And what we do is, we get impulsive and we say, no, I am not negative. But deep in our hearts, we have to realize, we have to accept loudly rather, that yes, maybe at this moment I am negative, but I will try to convert it into a positive attitude and everything will be positive. So friends, it's up to you. You have to convert negativity into positivity, and remember, we have to convert negativity into positivity and not suppress it. So don't suppress it, change it. And last tip for this segment is, remember, it's all you. Yes, friends, I recently heard about my friend who told me that he recently quit a job that brought out the absolute worst in him. He was depressed, negative, and kept telling himself that this isn't he. Yes, he kept on saying, this is not me. I don't really know who I thought it was, because it was most certainly me being rude and angry, he said. It was later that I realized it's all me, the good and the bad. But that doesn't mean it has to be all me, all the time. Yes, he said, sometimes we are bad, sometimes we are good, but it's a part of we. And he further said, I still have a chance whether I want to choose positivity or negativity, kindness or anger. I always have a choice, don't I? And guess what? So do you. So friends, everybody has a choice. You cannot be simply saying that, oh, God is biased. No, he isn't. Everybody has a chance. Everybody has a choice, and it's up to you whether you choose negativity or positivity. So try to be little more positive and erase these negative vibes from your life, because everything, every action, every gesture, every thought by you is a part of you, and these are the things, these are the bits that make you. So friends, be always positive and try to be happy by creating this positivity for you, because all the shades of your character are you. They make you as a whole. So friends, these were four interesting tips for this segment, and I know these can at times sound boring, but you have to accept that these are very useful if executed in our lives. So I try to execute such thoughts, such tips in my life, and I would love to hear from you that yes, you also tried these tips and these tips brought a change in your life. So friends, on this note, we have to take a short break. I'll be right back with another segment, because a series of segments are waiting for you. Stay positive, stay happy, stay tuned. Oh,
तो
तो दोस्तों अब इस सेकंड सेगमेंट में क्यों ना एक कदम बढ़ाया जाए एक ऐसी ऑडियो क्लिप की तरफ जो हमें इंस्पायर करती है, मोटिवेट करेगी, पॉजिटिविटी देगी और कुछ ऐसा सिखाएगी जो हमारी जिंदगी में एक बदलाव ला सकता है। तो चलिए फिर बढ़ाते हैं एक कदम इस इंस्पिरेशनल ऑडियो क्लिप की तरफ। हिंदी में होने वाली है ये ऑडियो क्लिप और 4 मिनट्स की इस ऑडियो क्लिप में कुछ ऐसा जरूर सीखेंगे हम जो हमारी जिंदगी में कोई ना कोई अच्छा प्रभाव बिल्कुल डाल सकता है। तो चलिए फिर स्टे पॉजिटिव, आई एम गोइंग टू प्ले इट राइट अवे, स्टे ट्यून्ड। कि ऐसा क्यों हुआ कि मैं अपना इतना बड़ा मजाक उड़वाने के बाद भी बाज नहीं आया, और क्या वजह है कि मैं वहां से यहां तक आ गया, लेकिन मुझे ना इसका एग्जैक्ट जवाब नहीं मिल रहा था। मतलब मुझे समझ नहीं आ रहा था कि इसके पीछे वजह क्या है। और फिर फाइनली एक दिन वो वजह समझ आई, मैंने एक कहानी पढ़ी कहीं पर, और उस कहानी के जब मैं अंदर तक गया तो मेरे को समझ आया कि हाँ ये वजह है। ये कहानी है दो बच्चों की जो एक गांव में रहते थे। उनमें से एक 6 साल का था और एक 10 साल का। दोनों बहुत अच्छे दोस्त थे, बिल्कुल छोले के जय और वीरू जैसे। दोनों हमेशा साथ साथ रहते, साथ साथ खेलते, साथ साथ खाते पीते, साथ साथ नहाते धोते, नहीं धोते नहीं, ये थोड़ा ज्यादा हो गया। तो एक दिन वो दोनों गांव से थोड़ा दूर निकल गए और खेलते खेलते उनमें से जो बड़ा बच्चा था 10 साल वाला वो एक कुएं में गिर गया और जोर जोर से चीखने चिल्लाने लग गया क्योंकि उसको तैरना नहीं आता था। अब जो दूसरा बच्चा था छोटा सा 6 साल का, उसने अपने आसपास में देखा और उसको कोई नजर नहीं आया, उसको कोई नहीं दिखा जिसको कि वो बुला सके हेल्प के लिए। और फिर उसकी नजर पड़ी एक बाल्टी पे जिसपे एक रस्सी बंधी हुई थी। उसने एक सेकंड भी वेस्ट नहीं किया, उस बाल्टी को उठा करके कुएं में फेंक दिया और अपने दोस्त को बोला कि पकड़ ले इसको। उसके दोस्त ने पकड़ा और वो अपनी पूरी ताकत लगा करके पागलों की तरह उसको खींचने लगा, खींचता रहा, अपनी पूरी जान लगा दी उसने, छोटे से बच्चे ने 6 साल के, और 10 साल के बच्चे ने उस बाल्टी को पकड़ा हुआ था, खींचता रहा, और तब तक नहीं रुका जब तक उसने अपने दोस्त को बचा नहीं लिया, जब तक वो बाहर नहीं आ गया। अब यहां तक तो ठीक था, यहां तक तो ये कहानी समझ आती है, लेकिन हुआ क्या कि जैसे ही ये दो बच्चे जब दोनों एक हो गए, जब बाहर आए और आकर के गले मिल रहे, रो रहे और खुश हो रहे, एक तरफ से उनको डर भी लग रहा था। डर था कि अब गांव जाएंगे तो बहुत पिटाई होगी जब उनको बताएंगे कि ऐसे हम कुएं में गिर गए और ये सब चीजें हुई। लेकिन मजे की बात ऐसा कुछ भी नहीं हुआ। वो जब गांव गए और जा करके उन्होंने अपने घर वालों को बताया, बाकी गांव वालों को बताया, तो किसी ने विश्वास नहीं किया पूरे गांव वालों ने, और वो अपनी जगह बिल्कुल ठीक थे क्योंकि उस बच्चे में इतनी ताकत भी नहीं थी कि वो एक बाल्टी पानी से भरी हुई वो उठा सके। तो इतने बड़े बच्चे को इतनी ऊपर खींचना तो बहुत दूर की बात है। लेकिन एक आदमी था उस गांव में, उसने विश्वास कर लिया। उनको सब रहीम चाचा कहते थे, उस गांव के सबसे समझदार बुजुर्गों में से एक। और सबको लगा कि यार ये कभी झूठ नहीं बोलते, अगर ये कह रहे हैं तो जरूर कोई ना कोई बात होगी, कोई ना कोई वजह होगी जिस वजह से ऐसा कह रहे हैं। और फिर सारे गांव वाले इकट्ठे होकर के उनके पास में गए और जाकर के बोले कि देखो जी हमें तो कुछ समझ आ नहीं रहा, आप ही बता दो कि ऐसा कैसे हो सकता है। तो उनको हंसी आ गई। वो बोले कि यार इसमें मैं क्या बताऊं, वो बच्चा बता तो रहा है उसने कैसे किया, बाल्टी को उठा करके कुएं में फेंका, उसके दोस्त ने बाल्टी को पकड़ा, उसने रस्सी को खींचा और अपने दोस्त को बचा लिया। तो आपको पता तो है उसने कैसे किया, बच्चा बता तो रहा है, इसमें मैं क्या बताऊं। तो सारे गांव वाले उनकी शक्ल देख रहे। फिर कुछ देर बाद वो बोले कि सवाल ये नहीं है कि वो छोटा सा बच्चा ये कैसे कर पाया, सवाल ये है कि वो ये क्यों कर पाया, कि उसके अंदर इतनी ताकत कहां से आई है। और बोले इसका सिर्फ एक जवाब है, सिर्फ एक, कि जिस वक्त उस बच्चे ने ये किया उस टाइम पे उस जगह पर दूर दूर तक कोई नहीं था उस बच्चे को ये बताने वाला कि तू ये नहीं कर सकता। तो दोस्तों थी ना ये एक बेहतरीन सी ऑडियो क्लिप संदीप महेश्वरी द्वारा। वेल 4 मिनट में एक ऐसी सीख दी है जो हम जिंदगी में जरूर अपना सकते हैं और अपनी जिंदगी को और बेहतरीन बना सकते हैं। तो दोस्तों याद रखिए कि बहुत सी सीख ऐसी होती है जो हम शायद
कहानी द्वारा सीख के अपनी जिंदगी में अपना सकते हैं जल्दी से जल्दी, क्योंकि कई बार हम सोचते हैं अरे क्या भाषण दे रहा है कोई, ये क्या ये बोरिंग सी चीज है, पर कहानी के द्वारा अगर कोई चीज समझाई जाए तो वो चीज बहुत जल्दी बैठती है दिमाग में। तो दोस्तों उम्मीद है कि आपके दिमाग में भी ये जो पॉजिटिव सी सीख है ये जरूर बैठेगी और आप भी अपनी जिंदगी में एक नया बदलाव लाएंगे इस सीख को अपना के। तो चलिए दोस्तों इसी उम्मीद के साथ अभी बढ़ाते हैं एक कदम अगले सेगमेंट की तरफ, क्योंकि बहुत से सेगमेंट इंतजार कर रहे हैं हमारे। पर आपको याद दिलाना चाहूंगी अगर आपके पास भी है कोई ऑडियो क्लिप जो इंस्पायर करती है, मोटिवेट करती है, एनकरेज करती है या पॉजिटिविटी देती है तो जरूर शेयर कीजिएगा, क्योंकि क्या पता आपकी कौन सी ऑडियो क्लिप किसकी जिंदगी में एक पॉजिटिव मोड़ बन गया है। राइट फ्रेंड्स, तो चलिए फिर मिलते हैं आपको नेक्स्ट सेगमेंट में। स्टे ट्यून्ड, स्टे पॉजिटिव, स्टे हैप्पी। बैनर ब्रेक पेश करता है नया ऐप न्यूज हुक। न्यूज हुक एक ऐसा ऐप है जिसे विशेष तौर पर विकलांगजनों और सीनियर सिटीजन के लिए एक्सेसिबल बनाया गया है। ये ऐप टॉकबैक के साथ पूरी तरह कंपैटिबल है और इसमें खबरों के लिए साधारण इंग्लिश का इस्तेमाल किया जाता है। तो आज ही अपने एंड्रॉइड प्ले स्टोर पर जाइए और टाइप कीजिए NEWZHOOK, डाउनलोड कीजिए और एंजॉय कीजिए न्यूज हुक। न्यूज हुक के साथ खबरें पढ़ते रहिए और एंजॉय करते रहिए। न्यूज हुक, अ ट्रेजर ऑफ इन्फॉर्मेशन। डिबेट इज अ पैशन। Debate is an obsession. Debate, it's time to take a stand. Do you think you have an upper hand? Then let's debate every controversial matter in Badalta Door every Saturday from 10 p.m. to 11 p.m. only and only on Radio Udaan. नैब इंडिया यानी नेशनल एसोसिएशन फॉर द ब्लाइंड इंडिया, इंडिया की सबसे पुरानी संस्था है जहां दृष्टिहीनों के लिए शिक्षा, रोजगार और पुनर्वसन की सेवा दी जाती है। नैब इंडिया पर संपर्क करने के लिए हमें ईमेल करें hsg@nabindia.info पर। आप हमें कॉल भी कर सकते हैं, हमारा नंबर है 0226683837। तो दोस्तों अब इस सेगमेंट में क्यों ना लुत्फ उठाया जाए एक ऐसी कहानी का जिससे हमें इंस्पिरेशन मिले, मोटिवेशन मिले, कोई सीख मिले और हम कुछ नई चीज सीखें अपनी जिंदगी को और बेहतरीन बनाने के लिए। तो चलिए फिर इंतजार किस बात की है, जल्दी से बढ़ाते हैं कदम इस स्टोरी की तरफ। ये स्टोरी हिंदी में होने वाली है, तो चलिए फिर हैप्पी लिसनिंग। दोस्तों ये कहानी मैंने कहीं पढ़ी थी और शायद हो सकता है आपने भी कहीं सुनी हो, पर अगर आपने नहीं सुनी तो आपको जरूर सुननी चाहिए क्योंकि ये कहानी बहुत ही सिंपल और बहुत ही अच्छी है। और साथ ही अगर आपने सुनी हुई है तो एक बार और सुनने से आपकी जो उसमें दृढ़ता है सोच में, उस थॉट में, वो और भी ज्यादा मजबूत हो सकता है। तो चलिए फिर कहानी कुछ इस प्रकार है दोस्तों। बहुत समय पहले अकबर जो कि खाना बनाने के शौकीन थे, वो अपने काम कर रहे थे और साथ ही वो प्याज काट रहे थे। प्याज काटते काटते उनका ध्यान थोड़ा सा यहाँ वहाँ हुआ और उनकी उंगली कट गई। तभी वहाँ पे बीरबल आए और बीरबल ने देखा कि जो अकबर हैं उनकी उंगली टूट गई है, तो वो जल्दी से आए और उन्होंने कहा आप इतना निराश मत हो, हर चीज किसी कारण के लिए होती है, बिना कारण के कोई भी चीज नहीं होती। ये सुन के जो अकबर थे वो पहले से गुस्से में थे और गुस्सा चढ़ गया उन्हें, और उन्होंने क्या किया, उन्होंने हुक्म दे दिया कि बीरबल को जेल में डाला जाए और बीरबल को जेल में बंद कर दिया गया। कुछ समय बाद
अकबर बाहर निकले शिकार पे, और शिकार पे जब वो थे वहाँ पे वो कुछ ट्राइबल लोगों के हाथ चढ़ गए, और उन जो जंगल में रहने वाले वासी थे उन्होंने निर्णय लिया कि अकबर की बलि चढ़ाई जाएगी। तो जब बलि चढ़नी थी उससे पहले जो वो लोग थे उन्होंने पूरा अच्छे से ध्यान दिया कि कहीं उस इंसान जिसकी बलि चढ़ानी है उसमें कोई डिफेक्ट तो नहीं है, कोई कमी तो नहीं है, कोई चोट तो नहीं है। तो धीरे धीरे जब वो देखने लगे तो जांच पड़ताल के बाद पता लगा कि जो अकबर हैं उनकी एक उंगली कटी हुई थी, और तभी ये निर्णय ले लिया गया कि इनकी बलि नहीं चढ़ाई जा सकती, और यही सोच के साथ उन्हें छोड़ दिया गया। तुरंत जो अकबर थे वो भागे भागे अपने महल में आए और उन्होंने ये हुक्म दिया कि बीरबल को तुरंत निकाला जाए उस जेल से। कुछ समय बाद जब बीरबल वहाँ पे आए तो अकबर ने कहा कि तुम बिल्कुल सही थे, और धन्यवाद कहते हुए कहा कि अगर मेरी उंगली कटी नहीं होती तो शायद मेरी बलि चढ़ जाती, और शायद मेरी उंगली कटी ही इसलिए थी ताकि मैं इस बलि से बच सकूं। तो जब ये शुक्रिया अदा कर रहे थे अकबर, उसी वक्त जो बीरबल थे उन्होंने कहा कि नहीं नहीं, आपको शुक्रिया अदा करने की कोई जरूरत नहीं है, क्योंकि जब मैं अपनी जेल में था तब मेरे पास भी एक कारण है कि मैं वहाँ पे था। ये सुन के अकबर बिल्कुल हैरान रह गए और उत्सुकता से पूछने लगे ऐसा क्या था। बीरबल ने कहा कि उसकी भी एक वजह थी कि मुझे आपने जेल में भेजा, क्योंकि अगर मैं आपके साथ जैसे हमेशा जाता हूँ शिकार पे, अगर मैं आपके साथ शिकार पे होता और आप के जो हाथ है उस पे उंगली देखने के बाद वो निर्णय लेते कि आपको बलि पे नहीं चढ़ाया जा सकता तो शायद वो मुझे बलि पे चढ़ा देते, शायद नहीं पक्का ही वो मुझे बलि पे चढ़ा देते। तो इस प्रकार शुक्रिया अदा करने की कोई आवश्यकता नहीं है, क्योंकि ये एक कारण था जिसकी वजह से ऐसा हुआ और मैं जेल गया। तो दोस्तों ये एक सिंपल सी कहानी है और हमें सीख देती है कि बहुत सी ऐसी चीजें होती है जब हम उनके बारे में सोचते कि अरे ये मेरे साथ ही क्यों हुआ, ये उसके साथ ही क्यों हुआ, और ऐसी ही बहुत सी चीजें। पर तब क्या होता है, तब हम सोचते हैं अरे क्यों क्यों क्यों, बट बहुत सी बार ऐसा भी होता है कि हमें ये सोच लेना चाहिए कि ये चीज हमारे साथ हुई है तो शायद कोई कारण हो पीछे। तो अगली बार जब आपके साथ कुछ अजीब सी अटपटी चीज हो तो जरूर सोचिएगा कि हर चीज एक कारण के लिए होती है, और ये कहानी जरूर अपने दिमाग में लाइएगा अकबर और बीरबल की, तो शायद आपका विश्वास इस चीज पे और दृढ़ हो जाए कि हर चीज एक कारण के लिए ही होती है। तो दोस्तों इस खूबसूरत सी कहानी के बाद अब कदम बढ़ाते हैं अगले सेगमेंट की तरफ। तो चलिए फिर मिलती हूँ मैं आपको नेक्स्ट सेगमेंट में, तब तक के लिए बने रहिए। यू आर लिसनिंग टू इंस्पिरेशनल विंग सीजन 3 विद आरजे दिव्या शर्मा। हैप्पी लिसनिंग, स्टे पॉजिटिव एंड स्टे हैप्पी।
चलिए तो फिर अब कदम बढ़ाते हैं थॉट्स क्यूट्स वर्ड्स लाइंस एंड सिंग्स के वर्ल्ड में। जी हाँ दोस्तों, एक ऐसा सेगमेंट है ये जिसमें हम बात करते हैं ऐसे थॉट्स और लाइंस की जो हमारी जिंदगी में पॉजिटिविटी ला सकती है, हमें इनकरेज कर सकती है, मोटिवेट कर सकती है और लाइटन अप कर सकती है हमारे मूड को। तो चलिए फिर बढ़ाते हैं कदम इन्हीं थॉट्स की तरफ। और साथ ही आपको याद दिलाना चाहूंगी कि इस सेगमेंट में कुछ एक थॉट्स हिंदी में होंगे और कुछ एक थॉट्स इंग्लिश में होंगे। और साथ ही हम अक्सर इतने बिजी रहते हैं कि हम ध्यान ही नहीं देते कि हम सोच क्या रहे हैं, हमारे थॉट्स क्या हैं। और इसी कारण हमारी जिंदगी में अक्सर हम नेगेटिविटी से बिल्कुल प्रभावित रहते हैं। तो कोशिश कीजिए कि अपने थॉट्स पे थोड़ा ध्यान दें और अपनी जिंदगी को और खूबसूरत बनाएं। तो चलिए फिर, उम्मीद करती हूँ मैं कि ये थॉट्स आपको बिल्कुल ब्यूटीफाई करेंगे, आपकी जिंदगी में विचार चांद लगाएंगे। तो चलिए फिर बढ़ाते हैं, हैप्पी लिसनिंग, स्टे पॉजिटिव। द फर्स्ट थॉट फॉर दिस सेगमेंट इज, इट इजंट व्हाट यू हैव और हु यू आर और वेयर यू आर और व्हाट यू आर डूइंग that makes you happy or unhappy. It is what you think about. Yes friends, this is a beautiful thought by Dale Carnegie. This thought just says that all your happiness or unhappiness depends on your thoughts. It doesn't matter whether you are poor, rich, whether you are sitting in a park or in your drawing room. It just depends on your thoughts. So friends, बढ़ाते हैं कदम अगले थॉट की तरफ। दोस्तों, हम अक्सर कहते हैं कि वह तो कुछ नहीं करता या मैं तो कुछ नहीं करता, पर कभी भी ना करने की चीज को कम मत तोलिएगा, कभी भी उसकी वैल्यू को कम मत कीजिएगा, क्योंकि कभी कभी शांत होकर सुनना और चुपचाप चलते रहना जिस राह पे आप चल रहे हैं वो बहुत कठिन और महत्वपूर्ण होता है। क्योंकि ये चीज भी बहुत मुश्किल होती है कि आप सुने उन चीजों को जिन्हें आप नहीं सुन सकते, और इस चीज के लिए भी एक शक्ति चाहिए जो आपके अंदर होनी बिल्कुल जरूरी है। तो दोस्तों, कभी भी इस चीज को कम मत तोलिए कि आप कुछ नहीं कर रहे किसी चीज का,
तो आप में हिम्मत नहीं है या आप कमजोर हैं, क्योंकि कई बार बहुत कुछ ऐसा होता है जो आप सुनना नहीं चाहते या सुन नहीं सकते, पर आपको सुनना पड़ता है। कई बार उस राह पे चढ़ना पड़ता है जिस राह पे आप नहीं चलना चाहते। तो दोस्तों, ये चीज भी बहुत मुश्किल होती है और ये आसान नहीं कि आप कुछ ना करें इस चीज के बारे में। नेक्स्ट थॉट फॉर दिस सेगमेंट इज, देयर इज ओनली वन वे टू हैप्पीनेस एंड दैट इज टू सीज वरिंग अबाउट थिंग्स विच आर बियॉन्ड द पावर ऑफ आवर विल। जी हाँ दोस्तों, अ ब्यूटीफुल थॉट बाय एपिक्टेटस। द मीनिंग इज दैट ऑल अवर हैप्पीनेस डिपेंड्स ऑन हाउ वी स्टॉप वरिंग अबाउट द थिंग्स विच आर बियॉन्ड अवर कंट्रोल। देर आर मेनी थिंग्स विच वी कैन नॉट कंट्रोल, बट वी आर ओपन सो वरीड अबाउट सच थिंग्स। स्टॉप वरिंग अबाउट दीज थिंग्स विच आर नॉट इन अवर हैंड्स एंड यू विल एंड अप इन हैप्पीनेस। सो फ्रेंड्स, ट्राई इट एंड डोंट फॉरगेट टू शेयर योर व्यूज अबाउट इट। अगला थॉट इस शाम का ये रहा दोस्तों, हम अक्सर भूल जाते हैं कि जो खुशी है वो उस चीज से नहीं मिलती, उसका नतीजा नहीं होता जो हमारे पास है या हमारे पास नहीं है। ये जो खुशी है ये उस चीज से मिलती है जब हम पहचान लेते हैं और हम अप्रिशिएट करते हैं जो चीज हमारे पास है। तो दोस्तों, याद रखिएगा कि खुशी इस चीज पे डिपेंड नहीं करती कि हमारे पास क्या है या हमारे पास क्या नहीं है। खुशी इस चीज पे निर्भर करती है कि हमने अपनी जो चीज है हमारे पास उसे पहचाना कि ये चीज हमारे पास है और शायद और के पास नहीं है। हम कितने लकी हैं और क्या हमने कभी अप्रिशिएट किया, हमने कभी प्रशंसा की कि ये चीज हमारे पास है। तो दोस्तों, कीजिए और आपके पास खुशी जरूर आएगी। द नेक्स्ट थॉट फॉर दिस इवनिंग इज, समटाइम्स योर जॉय इज द सोर्स ऑफ योर स्माइल। व्हेन यू आर हैप्पी यू आर स्माइलिंग, ऑफ कोर्स एवरीबॉडी डज, but sometimes your smile can be the source of your joy. This thought simply says that if you will smile, you will find a bit of happiness in you, a joy. So try it. When you are sitting alone and you're feeling kind of low, just give a smile and you will find a spark of joy in your mind, heart and soul. So try it. Sometimes your joy is the source of your smile, but sometimes your smile can be the source of your joy. A beautiful thought. तो दोस्तों, जो अगला thought है वो ये रहा, जो खुश होते हैं, जो लोग खुश होते हैं, खुश रहते हैं, वो planning करते हैं actions की कि क्या करना है और क्या नहीं करना, और वो बिल्कुल भी इस बारे में चिंता नहीं करते कि results क्या होंगे। तो दोस्तों, जो खुश रहते हैं लोग वो वही हैं जो इस चीज की प्लानिंग करते हैं कि हमने क्या करना है, क्या हमारी स्ट्रेटेजी होगी, क्या हमारे एक्शंस होंगे, ना कि ये सोचते हैं कि अरे रिजल्ट क्या होगा उसका, इस एक्शन का, उस एक्शन का, इस स्ट्रेटेजी का नतीजा क्या निकलेगा। तो दोस्तों, ये आप पे निर्भर करता है कि आप खुश रहने वाले लोगों में है या फिर उन लोगों में जो हमेशा नतीजों के बारे में ही सोचते हैं। अपना जो कार्य है वो कीजिए और जो नतीजे हैं वो छोड़िए भगवान पे। तो दोस्तों, खुश रहेंगे आप जब आप सोचेंगे कम नतीजों के बारे में और ज्यादा अपने एक्शंस के बारे में। तो दोस्तों, द नेक्स्ट थॉट फॉर दिस सेगमेंट इज, हैप्पीनेस इज व्हेन व्हाट यू थिंक, व्हाट यू से एंड व्हाट यू डू आर इन हार्मनी। यस फ्रेंड्स, अ ब्यूटीफुल थॉट बाय महात्मा गांधी। इट जस्ट स्टेट्स दैट हैप्पीनेस इज व्हेन यू थिंक, व्हाट यू से एंड व्हाट यू डू आर इन हार्मनी। Yes, when all these things are together, are tied together. So, make sure what you are thinking, what you want, what you are doing are tied up together in harmony, in peace. So, दोस्तों, these were some beautiful thoughts, quotes, things. और मुझे उम्मीद है कि ये thoughts लाइनें आपको बिल्कुल पसंद आई होंगी। अगर आप बात करना चाहते हैं इनमें से किसी thought पे, तो जरूर अपना feedback दे सकते हैं और मैं कोशिश करूंगी कि उस थॉट पे, उस क्योट पे जरूर बात करूं। या फिर अगर आपके पास भी है कुछ बेहतरीन से थॉट्स, क्योट्स, वर्ड्स, सेइंग्स, लाइंस एंड कुछ भी जो इंस्पायर करता है, तो जरूर शेयर कीजिए। हिंदी इंग्लिश में कोई भी भाषा हो सकती है और मैं बिल्कुल आपके जो थॉट्स है, क्योट्स है, लाइन्स है, उन्हें इस सेगमेंट का हिस्सा बनाऊंगी। तो चलिए फिर बढ़ाते हैं एक कदम अगले सेगमेंट की तरफ, पर उससे पहले एक छोटी सी ब्रेक तो लेनी ही पड़ेगी ना दोस्तों। तो मिलती हूँ आपको नेक्स्ट सेगमेंट में, तब तक स्टे ट्यून्ड, स्टे पॉजिटिव, स्टे हैप्पी।
यार ब्लाइंड होने का एक प्रॉब्लम है, मन करता है अच्छे अच्छे रेस्टोरेंट्स में जाऊं और नई नई डिश ट्राई करूं, पर मेन्यू ही नहीं पढ़ पाता। हाँ, और वेटर से पूरा मेन्यू तो नहीं पढ़वा सकते, और हर आइटम की प्राइस पूछते हुए शर्म आती है। जानते हो, ये प्रॉब्लम लो विजन वालों और सीनियर सिटीजन्स को भी आती है। रेस्टोरेंट्स में लाइटिंग भी तो बहुत कम होती है ना। कभी कभी सोचती हूँ कि घर से खाना ऑर्डर कर दूं, लेकिन आसपास के रेस्टोरेंट पता करना और उनके मेन्यू जानना कितना मुश्किल है। कोई इसके लिए कुछ करता क्यों नहीं? उन सब लोगों के लिए जिनको रेस्टोरेंट मेन्यू पढ़ने में दिक्कत होती है, इंडिया का पहला एक्सेसिबल रेस्टोरेंट फाइंडर एंड मेन्यू रीडिंग ऐप गुड फूड टॉक्स लॉन्च हो गया है। अब अपने मोबाइल, टैबलेट या कंप्यूटर पे कभी भी कहीं भी आप अपने आसपास के रेस्टोरेंट का नाम, एड्रेस, फोन नंबर और मेन्यू आसानी से पढ़ सकते हैं। बस गुड फूड टॉक्स ऐप एंड्रॉइड प्ले स्टोर से डाउनलोड करें। अपने कंप्यूटर या आईफोन पर www.godfwdtalks.in दैट इज goodfoodtalks.in खोलें और एंजॉय करें। अरे वाह, मजा आ गया। देखो तो पास में कौन कौन से रेस्टोरेंट है। विकलांगों की आवश्यकताओं के अनुरूप समाज में बाधा रहित निर्माण ही है विकलांगजनों के लिए सहज जीवन का एहसास। सहज सुगम विकलांग का जीवन, समय की है आवाज यही, सुगम भारत अभियान सफल हो, सरकार का है प्रयास यही। सार्वजनिक भवनों, सरकारी कार्यालयों, स्कूल, अस्पताल, पुलिस स्टेशन आदि के साथ साथ विभिन्न परिवहन व्यवस्थाओं जैसे रेलवे स्टेशन, बस स्टॉप, एयरपोर्ट आदि को विकलांग जनों की आवश्यकताओं के अनुरूप सुगम बनाया जा रहा है, ताकि दृष्टि बाधित, श्रवण बाधित तथा अन्य विकलांग जन बाधा रहित जीवन के सुखद एहसास से गुजर सके। अधिक जानकारी www.disabilityaffairs.gov.in से हासिल करें। सुगम्य भारत, सशक्त भारत, विकलांग जन सशक्तिकरण विभाग, भारत सरकार। हमारी लाइफ में अंकों का बड़ा महत्व है। इंडिया ने रन कितने बनाए, हमारी सरकारों को वोट कितने मिले, और सबसे बड़ी बात, पेपर में नंबर कितने आए। Radio Udaan, a flight of life. www.radioudaan.com. तो दोस्तों, हियर वी आर इन द लास्ट सेगमेंट ऑफ दिस इंस्पिरेशनल राइट एंड आई हैव टू से गुड बाय टू माय लिसनर्स। पर इससे पहले कि मैं आपको बाय बाय कहूँ, जल्दी से याद दिलाना चाहूंगी कि अगर आपके पास भी है कोई सजेशंस, व्यूज, आइडियाज, तो जरूर शेयर कीजिए। हमारी वेबसाइट है www.radioudaan.com। साथ ही स्काइप आईडी नोट कर लीजिए, RADIOUDAAN। फेसबुक पे अगर आप हैं तो आप हमारा पेज लाइक कर सकते हैं, फॉलो कर सकते हैं। URL है www.facebook.com/radioudaan। और दोस्तों, साथ ही अगर आपने कोई एपिसोड मिस कर दिया और आप सुनना चाहते हैं, तो आप हमें हमारी वेबसाइट पे फॉर्म भर के कह सकते हैं, मांग सकते हैं पर्टिकुलर एपिसोड। और साथ ही इंस्पिरेशनल विंग सीजन 3 के एपिसोड्स मैं तुरंत कुछ दिनों बाद, एपिसोड के ब्रॉडकास्ट के बाद, रेडियो उड़ान का जो चैनल है यूट्यूब पे, उस पे चढ़ा देती हूँ। तो अगर आप सुनना चाहते हैं तो आप वहाँ भी सुन सकते हैं। और साथ ही दोस्तों, अगर आपके पास भी है कोई स्टफ जो इंस्पायर करे, मोटिवेट करे, एनकरेज करे, डिटर्मिनेशन दे, तो जरूर शेयर कीजिए, बिकॉज यू नेवर नो विच स्टफ शेयर्ड बाय यू मे ब्रिंग पॉजिटिविटी इन द लाइव्स ऑफ लिसनर्स। तो चलिए फिर, पॉजिटिविटी बांटते चलिए और एक कदम पॉजिटिविटी की तरफ बढ़ाते चलिए। तो मिलूंगी मैं आपको नेक्स्ट वीक सेम टाइम 9 to 10 PM एंड रिपीट एवरी वेडनेसडे 4 to 5 PM ओनली ऑन रेडियो उड़ान, अ फ्लाइट ऑफ लाइफ। तो दोस्तों, तब तक के लिए लेती हूँ मैं इजाजत। आप बने रहिए पॉजिटिव, नेगेटिविटी को दूर रखिए और अभी रेडियो उड़ान पे बने रहिए, क्योंकि आगे आ रहे हैं RJ अनंत लेके शो यादों के झरोके। तो चलिए फिर, मिलती हूँ मैं आपको नेक्स्ट वीक। स्टे ट्यून्ड, स्टे पॉजिटिव, स्टे हैप्पी एंड टेक केयर ऑफ योरसेल्फ्स।
मैं हूँ आरजे दिव्या शर्मा, डायरेक्ट फ्रॉम नया नंगल स्टूडियो, पंजाब इंडिया. गुड बाय. छुपाना लगता है दुल्हन का तो
दिल दीवाना लगता है, पल भर में कैसे बदलते हैं रिश्ते, अब तो हर अपना बेगाना लगता है। दामन को चुराना लगता है, दुल्हन का तो दिल दीवाना लगता है, मुश्किल दामन को चुराना लगता है, दुल्हन का तो दिल दीवाना लगता है, पल भर में कैसे बदलते हैं रिश्ते, अब तो हर अपना बेगाना लगता है। सबलांगों का साथी ये है रेडियो उड़ान। रेडियो उड़ान के प्रोग्राम्स की जानकारी के लिए, शोज में पार्टिसिपेट करने के लिए, किसी भी शो को फीडबैक देने के लिए, आर्काइव रिक्वेस्ट करने के लिए, आरजे बनने के लिए और अपने फेवरेट आरजेस की प्रोफाइल्स पढ़ने के लिए लॉग ऑन करें www.radioudan.com। स्काइप आईडी रेडियो उड़ान, ईमेल mail@radioudan.com। रेडियो उड़ान, अ फ्लाइट ऑफ लाइफ। रेडियो उड़ान प्रेजेंट्स ओ
Shut up, yaar. Achha, Kiran. Hmm? Can you tell me what is the opposite of Pizza Hut? Opposite of Pizza Hut? No idea. Tu hi bata de. Pizza, hatna mat. Oh, just shut up, yaar. To know more, log on to www.radioudan.com. Keep listening and keep laughing with Radio Udaan, a flight of life. Radio Udaan presents. Oh, shut up, yaar. अच्छा किरण, एक बार एक हाथी और एक चींटी शादी करना चाहते थे, पर चींटी के पेरेंट्स उनकी शादी के खिलाफ थे, बताओ क्यों? ऑब्वियसली यार, हाथी इतना बड़ा और चींटी इतनी छोटी, इसलिए। नहीं यार, उनके पास एक बहुत सॉलिड रीजन था। क्या रीजन था? लड़के के दांत बाहर थे ना। ओ जस्ट शट अप यार। For more info, log on to www.radioudaan.com. Keep listening and keep laughing with Radio Udaan, a flight of life. Radio. You are listening. Radio Udaan, a flight of life. www.radioudaan.com. Radio.